तो अब ये जो जगह अपनी बन गई है एकदम बढ़िया बैकग्राउंड के साथ। तो लोग मुझसे अक्सर पूछते हैं कि भैया और कितनी बढ़ाओगे दाढ़ी, कितनी बढ़ गई ये देख करके मिलते हैं तो वो कहते हैं बहुत दिनों बाद। तो मैं उनको बताना चाहता हूँ अभी तो शुरुआत है, बाबा बनना बाकी है। जाएंगे किसी पहाड़ पे जाके बैठ जाएंगे बाबा बन के। सो व्हाट्स अप माय लवली पीपल, वेलकम बैक टू द चैनल। दिस इज RPG एंड आई होप यू ऑल आर फाइन। अंकल जी आ गए। जब भी अंकल आते हैं हमारे गार्ड अंकल हमें सलाम सा ऐसे करते हैं, बड़ा awkward लगता है पर बड़े क्यूट भी हैं। तो हमारा जो गाड़ी साफ़ करने वाला है वो चला गया है गांव। कह रहा भैया कोई काम नहीं है। मैंने भैया काम ढूंढोगे तो मिलेगा, तुम सुबह तो गाड़ी साफ़ करते हो, दिन भर खाली होते हो, काम ढूंढ लो मिल जाएगा। बस भाई साहब चले गए गाँव, गाड़ी साफ़ करने वाला देखना कोई मिले, तब तक खुद करेंगे। तो ये रहा अपना कपड़ा, मारते हैं शीशे पे कपड़ा और फिर निकलते जल्दी से स्कूल के लिए। लेट्स गो। बहुत ही सालों बाद मैंने गाड़ी साफ़ करी यार। बचपन में हमारे पास जो गाड़ी थी, डैडी की जो गाड़ी हुआ करती थी, उसको मैं अक्सर साफ़ किया करता था सुबह उठ के। और जब हम जाया करते थे तो मैं गाड़ी साफ़ किया करता था। वो अलग बात है अपनी गाड़ी को साफ़ करना। तो चलते हैं जल्दी से स्कूल, मिलते हैं फिर कहीं। 6 hours later। पिछले आधे घंटे से मैं यहाँ पे खड़ा हुआ हूँ ड्यू टू जाम। जाम किस वजह से है? एक उस कॉर्नर में गाड़ी लगी हुई है, वो वाइट वाली दिख रही है आपको, उस साइड में वाइट वाली गाड़ी खड़ी है और एक गाड़ी यहाँ पे लगी हुई है, जिसकी वजह से जाम हो रहा है मोड़ पे ही। उस साइड से आ रहे हैं, इस साइड से नहीं मोड़ पा रहे हैं, यहाँ पे पूरा जाम लग गया। या बीच में गाड़ी खड़ी करके चले जाते हैं, फिर इस तरीके से जाम होता है। अब हमारी लेन रुकी पड़ी है पूरी, पीछे जाम लगेगा फिर ये पूरा जाम हो जाएगा। तो भैया ऐसा नहीं करते, निकालते हैं, रास्ता मिला है अपने को। So let's go। ओके हम निकल चुके हैं। Now I'm going back to home। चलते घर चलते फिर सीधे वहीं पे मिलते हैं। तो इन दिनों में मुझे रैप्स बहुत ही अच्छे लग रहे हैं। रैप जो गाते हैं ना हम, वो वाले रैप, क्योंकि हमारे मैग्नीफायर्स बैंड की जो एल्बम्स है उसमें भी रैप हैं एक दो जो कि मुझे बहुत अच्छे लगे हैं। एंड अभी मैं सुनते हुए आया था डिवाइन को। डिवाइन इज़ ऑसम, मतलब शब्द ही क्या है, ऐसे रैप। बहुत ही जल्द अपना भी एक रैप होगा हर पीछे का। तो जब डाइट करते हो कुछ समझना है कि आपको क्या खाना है, मुझे क्या खाना है, मैं अक्सर ये करता हूँ जो मुझे समझ नहीं आता तो मैं बना लेता हूँ ओट्स मैगी, जो कि रेडी हो रही है। और उसके साथ हम खा रहे हैं गाजर। रात से मैं शुरू करूँगा, पहले खा लेता हूँ। तो आज से मैं शुरू करूँगा जिम जाना, और अभी इसके बाद 1 घंटे बाद आई विल गो टू द जिम। थोड़ा शुरू करते हैं वर्कआउट, बॉडी वर्कआउट, क्योंकि पूरी बॉडी ढीली पड़ चुकी है, सब कुछ ख़त्म हो चुका है। फिर इसको रिकवर करने में कम से कम 3 से 4 महीने लगेंगे अभी भी। सो आज से ही शुरू करना ही पड़ेगा। आप थोड़ा सा अपना वो वाला जो मोटिवेशन रहती थी ना मेरे अंदर 2019 में, 2019-20 में ऐसे था, मतलब रात को कुछ भी करने से पहले मैं ये सोचता था कि अगले दिन मैं जिम कैसे जाऊँगा। चाहे मैं 12 बजे से हूँ, चाहे मैं 2 बजे से हूँ, सुबह 4:30 बजे उठ करके आई यूज़ टू गो टू द जिम। दैट वाज उस टाइम का ये मोटिवेशन था, ऐसा था। तो उसको भी रिकवर करना, सिर्फ बॉडी रिकवर नहीं करनी, अपने माइंड को रिकवर करना बड़ा ज़्यादा ज़रूरी है। आप एक बार आपका माइंड सेट हो जाए ना दैट यू हैव टू डू दिस थिंग एंड यू विल डू इट, बट एक बार आपका माइंड ड्रॉप हो जाए, मतलब ब्रेक आ जाए बीच में, कुछ भी हो, फिर थोड़ा सा मुश्किल होता है उसको वापस उस फॉर्म में लेके आना, उसे रूटीन में लेके आना। सो सबसे पहले तो माइंड का मेकअप करना पड़ेगा, उसके बाद ही बॉडी का कुछ मेकअप होगा। तो करते हैं, आज से ही शुरुआत करते हैं। अभी जाएंगे, खाएंगे थोड़ा सा। सुबह मैंने बस स्कूल में ही लंच किया था जो मैं लेके गया था, उसके बाद अब ये खाऊंगा।
then I'll go to the gym. So the best pre-workout of the world, मैं यही कहूँगा of the world, बिकॉज मैं तो यही यूज़ करता हूँ. मैंने बहुत सारे लोगों से सुना भी है that they recommend this pre-workout and that is this ब्लैक कॉफ़ी. जी हाँ, चाहे आप लूज़ करो चाहे आप गेन करो, टेक दिस बिफोर यू वर्कआउट और फिर देखना मज़ा आ जाएगा. क्योंकि क्या होता है प्री वर्कआउट्स में, क्या होता है मेजर चीज़ जिससे आपको एनर्जी मिलती है वो होता है कैफीन, और कॉफ़ी से ज़्यादा किस में हो सकता है. सो टेक इट एंड गो एंड डू योर वर्कआउट. आप देखना कितनी अच्छी एनर्जी, और सारा माइंड गेम है और कुछ नहीं है. एनर्जी मिलती है अच्छी खासी, इससे बहुत बेनिफिट है, नुकसान कुछ नहीं है. सो मैं तो यही लेता हूँ प्री वर्कआउट. मेरे को आज से 6-7 साल हो गए कॉफ़ी पीते हुए, ब्लैक कॉफ़ी बिफोर द वर्कआउट, एंड आई टेक दिस. तो पीते हैं और चलते हैं जल्दी से जिम. बस मेरी वाली जो कॉफ़ी होती है ना वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है और कोई नहीं पी पाता, ना कोई पी सकता है. मैंने बहुत से लोगों को ट्राई करी है पिलाने को पर कोई नहीं पी पाया और सबको वापस आ गई. सो सबका अपना अपना फ्लेवर, अपना अपना टेस्ट है. आई लाइक टू हैव सम स्ट्रॉन्ग कॉफ़ी. तो जिम तो जाएंगे पर दिक्कत ये है कि कोई टू व्हीलर नहीं है एंड गाड़ी मैं लेके नहीं जाऊंगा क्योंकि यहीं तो जाना है. उसमें गाड़ी लेके जाएं इतने बड़े ट्रैफिक पे, फालतू की चीज़ें लगाने की जहाँ जगह नहीं होती. तो पैदल चलेंगे, पैदल वाला अपना वार्म अप वर्कआउट हो जाएगा. वहाँ तक पहुँचते पहुँचते वहाँ जाके सीधे वर्कआउट करेंगे, फिर वापस आएंगे. इस तरीके से अपना कार्डियो हो जाएगा. ये बात रही पैर की, थोड़ा बहुत पेन होगा उसको सह लेंगे, है ना भाई. नो पेन नो गेन. तो अभी तो मेरी वाइफ नहीं जाएगी, अगले हफ्ते से वो भी जाएगी. अगले 3 दिन के बाद 3 दिन के बाद तो भी जाएगी. ठीक है, तो अभी फिलहाल हम जाते हैं और स्टार्ट करते हैं. यस. 2 hours later. फाइनली बैक टू होम फ्रॉम जिम. और हमारा ये शीशा भी आ चुका है जो कि टेबल पे लगेगा. टेबल को हमने अच्छे से भर दिया है. मुझे लगता है कि ऐसे है. एंड हाँ ऐसे ही है. तो इसको अब इस पर रखेंगे हम. रखें. यस. इसको इधर आओ. तो बड़ा सा लग रहा है इससे बाहर. ये आपको लग रुको. घूमे गए शायद. राहुल दीवार नहीं खराब है बस. आई नो. सोफा भी नहीं खराब करना है. नहीं वैसे ही आएगा. वैसे ही आएगा लेकिन थोड़ा सा टेबल से थोड़ा सा बड़ा है शीशा में आई थिंक. नीचे करूँ सोफा. एकदम बराबर है. बराबर. अब तुम लैंप पे कर दो सेट. तो ये लग गया भैया. शीशा इज ऑल सेट. स्प्रे से कर दो. ऑल सेट. हाउ इज इट लुकिंग? कमेंट करो अभी के अभी और बताओ कैसा लग रहा है. अब हम इस पर लगाएंगे लैंप जो मैंने आप लोगों को अभी तक दिखाया नहीं है. ये रहा लैंप. इस पे सेट होगा. अभी रुक जा. अभी इसमें मेरे को कनेक्शन करना है. इस पर वो सॉकेट आएगा फिर लगेगा. ये लैंप निकाल के रखते हैं, ऐसे निकाल के रख देते हैं. इसका सॉकेट आएगा जिसको बोलते हैं फीमेल सॉकेट, वो इसमें लगेगा. फिर हमारा कनेक्शन पूरा हो जाएगा सेट. इसका ऊपर का वो है. अभी सेट होगा ना, ये ऐसे थोड़ी रखा जाएगा. This is the look.
तारे भी सेट हो जाएंगी, सब कुछ सेट हो जाएगा। अभी तो फिलहाल ये है हमारा इस कॉर्नर का सेटअप, और यहाँ पर कल आप कुछ और भी देख लोगे। इट वुड गुड, बहुत अच्छा, इट वुड लुक गुड, इट वुड गुड बोला ना मैंने, इट वुड लुक गुड। सो मज़ा आने वाला है, मतलब घर बना रहे भी, घर बनाने में सबको मज़ा आता है ना भाई। सारा सेटअप बढ़िया सा हो गया, सोफ़ा सेट हो गया, लैंप लग गया, यहाँ पर वॉल सेट हो जाएगी। अब गैस कर सकते हो क्या होगा यहाँ पे सेट, है ना। सो दिस इज़ ऑल वी हैव डन। और कुछ रहता है हमारा भी, टेबल, जो मेन चीज़ है टेबल है, जो कि संडे तक आएगी, इस हफ्ते में वो भी आ जाएगी। यहाँ पे पूरा हो जाएगा सेटअप, बढ़िया से रहेगा। तो अब ये जो जगह अपनी बन गई है एकदम बढ़िया बैकग्राउंड के साथ, अच्छे बस म्यूज़िक बैकग्राउंड, जो साउंड इफेक्ट आते हैं ना हमारे घर में पीछे, वो लगाते हैं भाई। उधर से वो बर्तन के पटकने की, इधर फ्लश करने की, ऐसे ऐसे साउंड इफेक्ट है। बैकग्राउंड कितना अच्छा कर लो आप, ये साउंड इफेक्ट ऐसे रहेंगे। ये डेली व्लॉग्स हैं, यहाँ पे ये होता रहता है। तो करते हुए दिखा दूँ? वो नहीं पता मुझे। तो मैं ये कह रहा था दैट अब अच्छा बैकग्राउंड हमें मिल गया है एंड एवरीथिंग इज सेट, और अब हमारे जो ब्लॉग से थोड़े से और बेहतर आएंगे विद गुड बैकग्राउंड्स। पर ये साउंड इफेक्ट कभी भी बंद नहीं हो सकते, बिल्कुल सही पड़े आप टाइटल के हिसाब से ही है। पूरी जनता गवाह है, आप लोग भी सुनते होगे पीछे की आवाज़ें, कई बार मैं इग्नोर कर देता हूँ, अभी देख लो। तो मैं सोच रहा था आप लोगों को शाउट आउट दूँ जिनने कमेंट करके बताया है, पर अभी रुक जाओ, 2 मिनट रुक जाओ, 5-6 मिनट और। सो यस, अ बिग शाउट आउट टू शुभम। शुभम, थैंक यू फॉर वॉचिंग आवर व्लॉग्स डेली। हमारे डेली व्लॉग्स आप देखते हो, उसके लिए थैंक यू सो मच। एंड सेकेंड इज कविता आंटी, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग आवर व्लॉग्स। आप हमें डेली देखते हैं, हम लोग आपस में जुड़े रहते हैं इसी तरीके से, परिवार की तरह। जो हम कहीं जा नहीं पाते, पर ऐसे हम आपके घरों में आते हैं, रोज़ आते हैं। मैं तो स्पेशली आता हूँ। एंड कईयों ने कमेंट नहीं करा है, वैसे ही पर्सनली बता दिया है। मेरी बहन है वेरोनिका जोसा, वो रोज़ देखती है, और मैं हूँ अपने व्लॉग्स को रोज़ देखता हूँ। मेरे लिए सबसे बड़ा शाउट आउट, मेरी बीवी नहीं देखती रोज़, कुछ और देखती वो रोज़। क्या देखती है तू रोज़? नेटफ्लिक्स देखती है। बड़े लोग हैं भाई, बड़े, छोटे यूट्यूबर को कौन देखता है। सो गाइस, इसी तरीके से आप लोग हमें सपोर्ट करते रहें, देखते रहें, एंड ऐसे ही बढ़ाते रहें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। और आज है 251वां शगुन वाला व्लॉग। 251 का होता है वैसे शगुन? हाँ, तो 251 हमारे आज के मिला करके व्लॉग्स हो गए हैं। तो जैसे कि मैंने आपको बताया था, इस वॉल पे कुछ होने जा रहा है। दिखा दूं मैं क्या होने जा रहा है? नहीं, जब हो जाए तब। उसके बाद तो भैया अंदर से आ रही है आवाजें, बाद में दिखाएंगे। तो पहले हो जाए, हो सकता है कल या परसों जब भी होगा आपको दिख जाएगा और पता चल जाएगा। बेटा तुम रोज देखते नहीं हो, झूठे हो। कमेंट करने से क्या होता है, मैं जानता हूँ तुम्हें। चलो फिर भी शाउट आउट टू माय बीवी साक्षी जोसेफ। नहीं देखती है रोज, पर फिर भी दे देते हैं यार, घर की बात है ना। सो गाइस, इसी तरीके से अजीज़ों, इसी तरीके से हमारी लाइफ जो है वो चलती रहेगी, और हम ये सब करते रहेंगे और आशा करते हैं आप लोगों को अच्छा लगता है। इफ़ यू आर लर्निंग समथिंग, इफ़ यू आर एंजॉइंग आवर व्लॉग्स, देन ये हमें जोड़ के रखता है, और हम एक दूसरे से कुछ ना कुछ सीख ही लेते हैं, है ना। तो इसी तरीके से आज के भी व्लॉग को हम यहीं पर एंड करते हैं, और आशा करते हैं कि आपको हमारा घर सुंदर जो अब हो गया है, मुझे तो बड़े अच्छा लग रहा है, खुशी हो रही है, साक्षी को भी अच्छा लग रहा है, भाई को भी अच्छा लग रहा है, आप सबको भी अच्छा लग रहा है। तो थैंक यू सो मच, और कमेंट करते रहें। अगले वीडियो में भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। इफ़ यू आर वाचिंग अस डेली, आपको अगले वीडियो में हम नाम लेकर के शाउट आउट देंगे। एंड thank you so much once again. So hit the like button and share and subscribe to the channel. If you are watching for the first time, then do not go before subscribing to the channel, and also hit the notification bell, ताकि जब हमारी आगे वीडियोस आती हैं, कभी भी आती हैं, वो आपको पता चल सके।
तो इसी तरीके से आज के ब्लॉग को हम एंड करते हैं। गॉड ब्लेस यू, टेक केयर एंड बाय बाय, एंड योर लव इज ऑल वी नीड। बाय बाय। जब मैं बर्तन धोती हूँ ना, नहीं, जब मैं व्लॉग करता हूँ ना नहीं तभी तुम्हारे काम होते हैं। नहीं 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 पर तुम ब्लॉग को तुम 24 घंटे करते हो तो तुम काम नहीं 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 नहीं, पर जब मैं बात कर रहा होता हूँ तभी तुम्हारे उठापटक और ज्यादा हो रही होती है। देख रहे हो?